हेलो गाइस, वेलकम टू डूअर क्लासेस। डूअर क्लासेस में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रकाश। आज आपके लिए 20 फरवरी 2018 CGL टायर 2 का जो पेपर हुआ था उसी के वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस लेकर के आया हूं। अभी हमने सीरीज में 17, 18, 19 तक के देख लिए थे, 20 का, फिर 21 का, फिर 9 मार्च में जो इंग्लिश का पेपर हुआ है तो उसका मिलेगा। इस तरह चलता रहेगा, फिर अलग सीरीज होगी। तो बने रहिए हमारे साथ इसी तरह। और आइए देखते हैं आज 20 फरवरी का क्या है। तो जो पहला ईडियम ये सॉरी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आया था वो था मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ मनी। मीन्स कहने का अनुचित प्रयोग, धन का अनुचित प्रयोग होता है। इम्बेजलमेंट मीन्स कहने का गबन, है ना। इम्बेजल वर्ड कई बार पूछा गया है। पहले एक बार इम्बेजल का मतलब वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आया था, आज इस बार इम्बेजलमेंट नाउन के रूप में दे दिया है। मतलब ये रिपीट है, ठीक है ना। तो प्रीवियस ईयर पढ़ने का ये फायदा होता है। वन हु हैज़ द आर्ट ऑफ स्पीकिंग इन सच ए वे, एक व्यक्ति जिसके पास ऐसी बात करने की ऐसी कला हो दैट द साउंड सीम्स, जो उसकी आवाज़ है, सीम्स टू कम फ्रॉम अनदर पर्सन और प्लेस, ऐसा लगता हो मानो कोई दूसरा व्यक्ति और दूसरे स्थान से आ रही हो ऐसा, और बोल वो रहा हो, उसे हम कहते हैं वेंट्रिलोक्विस्ट। इसे हिंदी में गरुड़वादी कहते हैं, लेकिन वेंट्रिलोक्विस्ट आप समझिए तो काफ़ी अच्छा आपको लगेगा वर्ड। गरुड़वादी थोड़ा अजीब सा लगता है ना, वो चीज़ है। वन हु चेंजेस, वेंट्रिलोक्विस्ट वर्ड जो है ये आपका रिपीट है, ठीक है ना। ये कभी वन वर्ड में तो नहीं आया, लेकिन वेंट्रिलोक्विस्ट जो है स्पेलिंग करेक्शन में कई बार पूछा गया, एक बार दो बार नहीं, कम से कम 3-4 बार भी पूछा गया होगा। वन हु चेंजेस साइड्स, जो कि दल साइड बदलता है, पक्ष बदल देता है। मतलब कभी आज इस पक्ष में है और कल दूसरी पार्टी की तरफ हो गया, तो उसे हम कहते हैं टर्न कोट, दल बदलू। ये न्यूज़पेपर में कई बार रिपीट हुआ है और ये प्रीवियस ईयर के पेपर्स में भी आया, तो ये भी रिपीट है, नया नहीं है। वन हु डैमेजेस पब्लिक प्रॉपर्टी, रिपीट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। वैंडल मतलब गुंडा होता है, वैंडलिज्म तोड़ फोड़ करना वो होता है, तो वैंडलिज्म में आया था और वैंडल में ये हो गया। तो ये रिपीट वर्ड है, कोई नया नहीं है, सब लोग फैमिलियर है, जो भी प्रीवियस ईयर सॉल्व कर चुके हैं। नहीं किए हैं तो फिर आप इन्हें याद करते जाइए। ये मान के चलिए कि ये पिछले साल का ये आपको 2, 4, 10 बार मिलेंगे ये, अगर आप सारे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन 200-300 सेट प्रीवियस ईयर के सभी लगाते हो, MTS, स्टेनोग्राफर, CGL, CHSL सब लगा लेते हो, अगर सारे सॉल्व कर लेते हो तो आपको कई बार मिलने वाले हैं ये। वन हु डाइज विदाउट अ विल, जो कि बिना वसीयत बनाए मर जाता है, उसे हम कहते हैं इंटेस्टेट। ये भी 2 बार पूछा गया है पिछले साल तक, मतलब प्रीवियस ईयर्स में 2 बार ये पूछा गया है, 2 बार 3 बार, तो ज़्यादा नहीं पूछा गया। इस बार ये 2017 के CGL Tier 2 में आ गया है, तो ये भी रिपीट है। वन हु हैज़ नो मनी, पॉपर, ये आपका जो है एंटोनिम सैनोनिम से पूछा गया, कंगाल, गरीब के सेंस में आता है। पुअर, इम्परवियस, इस तरह से ये मिलता है, मतलब चूज किया गया था। तो वन हु हैज़ नो मनी, पॉपर होता है, कंगाल होता है, ठीक है। तो ये भी आपका रिपीट है। तो यहाँ पर तक में आपको कितने मिले, ये रिपीट, ये भी रिपीट, वेंट्रिलोक्विस्ट रिपीट है, दल बदलू ये भी रिपीट, ये भी रिपीट, इंटेस्टेट भी रिपीट, मतलब हर एक रिपीट। नो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन विच इज हेयर दैट इज न्यू इंक्लूडेड इन दिस पेपर, ओके, ऑल आर रिपीटेड। तो आइए देखें अगला क्या है। टू फ्रीड समबडी फ्रॉम ऑल ब्लेम, एक्सोनरेट, ये तो कई बार पूछा गया है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में पूछा गया है और ये एंटोनिम सैनोनिम्स में पूछा गया है, स्पेलिंग करेक्शन में भी आया हुआ है, तो ये भी रिपीट, ठीक है। वन हु स्पीक्स लेस, जो कम बोलता हो, रेटिसेंट, ये भी आया हुआ है, ठीक है आपका, ये भी नया नहीं है। हाँ, फिर मेंबर वन, जो कम बोलता है उसे हम रेटिसेंट कहते हैं, कम बोलने वाला कहते हैं, ठीक है ना। अगला है मेंबर ऑफ ए बैंड ऑफ रोबर्स, ब्रिगैंड, ये वर्ड नया है, ठीक है। मतलब परिचित होंगे, एक बैंडिट आता है, वो मतलब कि डाकू टाइप का, बैंडिट, BANDIT, तो उसी का है, साइनोनिम होता है ब्रिगैंड, लुटेरा, है ना। ये लुटेरा है, एक ही मात्रा इसमें नहीं लगी हुई है। तो मेंबर ऑफ ए बैंड ऑफ रॉबर्स एक नया मिला है, बाकी सब प्रीवियस ईयर। शैडी प्लेस अंडर ट्रीज, ये तो जनरली ये सभी पढ़ते हैं, आपने 5-6 की भी NCERT अगर पढ़ी है ना इंग्लिश मीडियम के, तो बोवर, कुंजी आप जानते हैं, इसमें कोई नई बात नहीं है, ठीक है। तो रिपीट कहिए चाहे नया कहिए इसे, लेकिन ये कोई दम है नहीं इसमें, ये तो आप कोई भी कर लेगा जनरली। स्मॉल रूम फॉर वर्शिप, ये नया है, छोटा सा कमरा अगर पूजा के लिए होता है उसे चैपल कहते हैं, चैपल मीन्स पूजा स्थल। तो एक ये नया है, एक ये नया, 2 नए हैं। फिर अ पर्सन विदाउट होम, जॉब और प्रॉपर्टी, एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास ना घर हो, ना जॉब हो और प्रॉपर्टी भी ना हो, उसे आवारा कहते हैं, या त्यागा हुआ, जो कि पूरा वंचित, उसे हम त्याग दें और वो यूं ही घूमता रहे, उसे हम क्या कहते हैं, डेरेलिक्ट कहते हैं, आवारा।
डायरेक्ट का और भी कई मीनिंग होते हैं, एक सेंस ये होता है। तो ये नए सेंस में आया, मतलब इस सेंस में आया हुआ है, इसमें एक दो बार ये पूछा गया, तो ये भी नया नहीं है, ठीक है। इसके जो 4 ऑप्शन हैं वो भी आप देखेंगे तो आप आराम से डायरेक्ट मार दोगे। और ये सारे जितने, ये दो कौन से नए, चैपल हो गया, ब्रिगेंड हो गया, ये नए हैं जरूर, लेकिन इनके जो चारों ऑप्शन आप जब देखोगे पेपर में तो आपको लगेगा कि अगर हमें एक ये वाला ऑप्शन, सभी के तो मीनिंग पता है, इन्हीं दोनों की मीनिंग पता नहीं, तो आप अगर तुक्का भी मारते हो तब भी करेक्ट होने हैं। तो सोचिए 20 का पेपर में कैसा था, 8 रिपीट क्वेश्चन थे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के, है ना। और आपने ईडीएम में देखा था, ईडीएम में 5 रिपीट क्वेश्चन थे, 5 लगभग 5 या 4 जो थे समथिंग नए थे 20 के पेपर में। तो 20 का पेपर आप सोच लीजिए, इसीलिए तो लगभग 165-60 जनरली आ रहे हैं। चक्कर क्या है कि इतना ज़्यादा यहाँ रिपीट हो रहा है। अब यही 17-18 में आप ले लीजिए, वो रिपीटिशन नहीं है जितना कि इधर हो रहा है। तो यही रीज़न है कि मेरिट का, अगर लोग कहें कि मेरिट कितनी जा रही है, तो सीधी सी बात है कि मेरिट में शायद ही कोई सकते हैं जितना मैंने तो बोला है उतना इंग्लिश में खींच दिया। और खासकर उन लोगों का जिनका पेपर लास्ट में, जैसे लास्ट में होता गया वैसे उनका थोड़ा सा हेल्प मिलती गई है पेपर से, ठीक है ना। तो 17-18 के कंपेरिजन में अगर इनको करें तो कहीं ना कहीं तो बहुत इजी है। और ये भी डिपेंड करता है, अब आप जब भी अगर सीजीएल या और कोई पेपर देते हो तो जिसमें कई शिफ्ट हैं, तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात ये होगी कि आपका किस शिफ्ट में पड़ता है। ये भी एक तरह से लक ही है, जॉब एक पूरा लक बेस्ड बना दिया। जब इतने शिफ्ट में पेपर होता है तो पता नहीं कि कौन सा पेपर किस हिसाब से आ जाए। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। कल फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, जिसमें कि नया कलेक्शन होगा, नए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस होंगे, और ये सीरीज़ हम पूरी करेंगे, फिर नेक्स्ट सीरीज़ में आएंगे, ठीक है। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू वेरी मच।